ये है एक मोबाइल जो मैंने खुद ऑर्डर किया है। देखते हैं, अमेज़न से आया ये। तो हम लोग इसका पैकेट पहले कट करते हैं और देखते हैं अंदर क्या निकलता है। इस पैकेट में और कुछ है नहीं। और ये बिल है, बिल को हम लोग साइड में रख देते हैं। और ये है हमारा Redmi 6 Pro बाय Xiaomi, इंडियाज़ नंबर 1 ब्रांड लिखा हुआ है इसमें, मी का लोगो है। यहाँ पर साइड में Redmi 6 Pro और ये लेबल लगा हुआ है। इसमें लेबल काफ़ी हल्का सा लगा हुआ है। पीछे यहाँ पे देख लेते हैं क्या लिखा है। ये ब्लैक कलर का है, 3GB रैम है, 32GB स्टोरेज है और ये सीरियल नंबर मेड इन इंडिया लिखा हुआ है इसमें। और यहाँ पर जो दिया गया है डुअल सिम है, डुअल स्टैंड बाई LTE है, GSM सिम सपोर्ट करता है। इसमें 4000 mAh की बैटरी है और इसका कलर ब्लैक है बस, और इसमें कुछ है नहीं। 12 में जो डुअल कैमरा है इसमें 12+5 मेगापिक्सल का कैमरा है, 4000 mAh बैटरी है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 625 है। चलिए खोल के देखते हैं अंदर क्या मिलता है। ये मोबाइल है, इसको हम रख देते हैं थोड़ा साइड में और अंदर देख लेते हैं क्या क्या मिलता है। ये बस यूज़र गाइड है और ये भी सेम, कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या है इसमें अंदर। और ये जो है बैक कवर है मोबाइल के लिए। और देखते हैं अंदर क्या इसमें मिलता है। यहाँ पे माइक्रो USB चार्जर है, चार्जर केबल है। और ये है हमारा चार्जर, इसमें 5 वोल्ट 2 एम्पियर है, मेड इन इंडिया इसमें भी लिखा हुआ है। और ये सिम इजेक्टर टूल है। ये काफ़ी कूल लग रहा है मुझे। चलिए इसको जल्दी से हम लोग मोबाइल को ऑन करते हैं। सबसे पहले हम इस प्लास्टिक को हटा लेते हैं यहाँ से ऊपर से। पीछे से भी हम लोग प्लास्टिक निकाल लेते हैं सब, इससे मोबाइल अच्छा दिखता है। मी IU 9 है इसमें। हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया यूनाइटेड स्टेट। नेक्स्ट, चूज़ योर रीजन। तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया, मैंने इंडिया कर दिया। फिर नेक्स्ट, अभी सेटिंग हो रहा है। कनेक्ट या नेटवर्क हम लोग इसे स्किप कर देंगे और इसमें टर्म एंड कंडीशन हम एक्सेप्ट करते हैं इसको। सिम कार्ड, मैंने इसमें सिम अभी डाला नहीं है, चलिए नेक्स्ट कर देते हैं इसको। यहाँ जो कुछ टर्म और कंडीशन है सबको एक्सेप्ट करता हूँ। और इसमें फिंगरप्रिंट भी दिया हुआ है, फिंगरप्रिंट यहाँ पर पीछे है, आप यहाँ देख सकते हैं। ये यहाँ पर फिंगरप्रिंट है। चलिए फिंगरप्रिंट सेट कर लेते हैं।
पिन दे देते हैं 1 2 3 4, कंटिन्यू 1 2 3 4, ओके। अब इसमें टच करने के लिए बोल रहा है तो मैं इसमें टच कर रहा हूँ। फिंगरप्रिंट मैंने ऐड कर दिया, इसको ओके करता हूँ। नेक्स्ट नेक्स्ट, सेटअप कंप्लीट हो गया। यहाँ पर साइड में इसका लॉक बटन है, ये वॉल्यूम है अप डाउन, और ऊपर 3.5 जैक है, और ये माइक के लिए है। नीचे स्पीकर है और एक माइक है, और इस साइड कुछ है नहीं। हाँ, यहाँ पर सिम इजेक्टर टूल है, यहाँ से आप सिम निकाल सकते हैं। मैंने पिन कहाँ रख दिया, ये रहा। हम इसे निकाल के भी देख लेते हैं। ओह, इसमें आप एक मेमोरी और 2 सिम कार्ड लगा सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है। पीछे 2 कैमरा है, एक LED टॉर्च लाइट है और एक सेंसर है। यहाँ मी का लोगो है, MI का लोगो। ये सेटिंग अभी कंप्लीट हो गया और इसमें बता रहा है इसमें क्या क्या है। मैं थोड़ा डिस्प्ले लाइट को थोड़ा बढ़ा लेता हूँ, और काफ़ी ज़्यादा हो गया। हाँ, इतना ठीक है। इसमें सब वही सब ऐप इंस्टॉल किया हुआ है और कुछ नहीं। सेटिंग में हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्या है, मिलता है इसके अंदर। अबाउट फ़ोन, रेडमी है, रेडमी 6 प्रो है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, रेडमी 6 प्रो। और यहाँ पर ऑक्टा कोर मैक्स 2 GHz है, 3 GB रैम है इसके अंदर, और 22 GB अवेलेबल है ऑन 32 GB, मतलब 10 GB का खर्चा हो गया है सब सेटअप करने में। ठीक है, बस यही सब कुछ है, और कुछ है नहीं ज़्यादा इसमें। फ़ोन तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी बढ़िया फ़ोन है। एक हाथ में आप इसे आराम से पकड़ सकते हैं, और यूज़ करने के लिए भी काफ़ी सही है। यहाँ पर सामने नॉच के अंदर भी एक स्पीकर है और एक कैमरा है। बढ़िया फ़ोन लगा मुझे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट में बताइए, और अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले किसी वीडियो के, तब तक के लिए बाय बाय।